हेलो गाइज, देखिए डीएसएसबी जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट 44/21 पोस्ट कोड एमसीडी में थी, उसकी टाइपिंग डेट्स आ चुकी हैं। आज 7/10/2022 को वो आ चुकी हैं डेट, और आपकी टाइपिंग है जो नवंबर दिसंबर में होनी है। देखिए आज ये नोटिस आया, आज की तारीख में नोटिस आया हुआ है ये। हम इस नोटिस को खोल लिया हमने और अब देखते हैं इसमें। देखो आपकी टाइपिंग होनी है ना, वो कहाँ पर होनी है, देखो नोटिस में लिख रखा है द स्किल टेस्ट ऑफ द शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट LDC पोस्ट कोड 44/21 MCD will be held at दिल्ली स्किल एंड एंटरप्रेन्योरशिप यूनिवर्सिटी भाई परमानंद DSEU शकरपुर कैंपस सेकंड, जो फॉर्मली मतलब भाई परमानंद इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस स्टडीज नियर निर्माण विहार मेट्रो स्टेशन शकरपुर। यहाँ पर आपकी टाइपिंग होनी है। DSSP सभी की टाइपिंग इसी में लेता है, इस इंस्टीट्यूट में, ज़्यादा और नहीं लेता है और जगह पर। चलिए अब इसमें आगे चल के देखते हैं कि आपकी टाइपिंग है जो कब कब है। देख लेते हैं इस नोटिस को पढ़ के हम। इसमें देखिए, हाँ ये रही, देखिए वहाँ की टाइपिंग डेट स्टार्ट है 5 नवंबर 2022 से टाइपिंग है। 5 को है, फिर 6 को है, 12 को है, 13 को है, 19 को है। फिर इसमें आगे देखते हैं 19 के बाद 20 को, फिर 26 को, 27 को, फिर दिसंबर में 3 तारीख को जाकर है 3/12/2022, और दिसंबर में ही 4/12/2022 तक। मतलब ये 5/11/2022 से ये चलने वाली है 4/12/2022। मतलब ये 1 मंथ के समथिंग चलेगी, समथिंग समथिंग ये टाइपिंग है जो आराम से कराएंगे, गैप दे देकर कराएंगे आपको टाइपिंग है वो। तो सभी कैंडिडेट तैयार हो जाइए टाइपिंग के लिए, जो अपनी प्रैक्टिस और अच्छी कर लीजिए। इतने जितने भी दिन बचे हैं, दीपावली मनाने के बाद में जैसे आप आओगे आपकी टाइपिंग लेना स्टार्ट हो जाएगी DSSB। और इसमें देख लेते हैं अपनी जो एडमिट कार्ड कब आने वाले हैं। चलो नीचे देखते हैं, शायद उसको भी दे रखी होगी स्पीड वगैरह, सब दे रखी होगी इस नोटिस में। ये रहे ना, हाँ ये रही टाइपिंग स्पीड नॉट लेस देन 35 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश। इंग्लिश में आपकी 35 से कम नहीं होनी चाहिए, और हिंदी में आपकी 30 से कम नहीं होनी चाहिए। और देखो ये दे रखा है एडमिट कार्ड के बारे में, इन्होंने दे रखा है द कैंडिडेट में डाउनलोड देयर एडमिट कार्ड अब मेंशन्ड पोस्ट कोड WF 31/10/2022 से 4/11/2022। मतलब आप 31 अक्टूबर से 4 नवंबर तक अपने डाउनलोड एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद शायद हो या ना हो, लेकिन आप पहले करके सेव कर लेना, प्रिंट कटा कर रख लेना आपके पास डाउन एडमिट कार्ड को। वो बाद में भी काम आते हैं एडमिट कार्ड, तो आप संभाल कर रखना सारे। रिटर्न एग्जाम का भी ये भी वीडियो भरेंगे तब काम आएगा। और कोई प्रॉब्लम होता है आप DSSB यहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और देखते हैं इसमें क्या दिया गया है नोटिस में। हाँ, और आपको जो कैंडिडेट के ईमेल और मोबाइल नंबर से बता दिया जाएगा आपको, जो डेट आएंगे ना उसके बारे में, टाइमिंग डेट एडमिट कार्ड में आ जाएंगे सब कुछ। और वो तो अभी इस नोटिस में क्या करा है इन्होंने, मतलब वो दिया है यहाँ शेड्यूल है कब कब होनी है, ऐसे नहीं दिया है कि कौन से कैंडिडेट का कब है। वो आपको अभी बाद में बता दिया जाएगा, एडमिट कार्ड आएगा उसमें पता चल जाएगा ना बाद में। क्या मैसेज भी आएंगे अपने पास मेल पर, वैसे भी आएगा। ये देखो 3 शिफ्ट में होती है टाइपिंग, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये चलती है टाइमिंग है इसकी। इस प्रकार आ जाएंगे आपकी डेट भी एडमिट कार्ड में कि कौन सी तारीख को आपका टाइपिंग टेस्ट है। आज की वीडियो में बस इतना ही, यही बताना था आपको टाइपिंग डेट्स के बारे में। और इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और बताएं कि वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।